कि घर के हालात और ये सरापत का नकाब सामने है, वरना डरते नहीं किसी से। मेरी मौत में ही तेरा भला है तो मर जाएंगे खुशी से। जो शहर का बादशाह है एक दिन भिड़ जाएंगे उसी से। और तेरे लिए क्या कर सकते हैं, बस इतना समझ ले जो हथियार उठाए तो संभाले नहीं जाएंगे किसी से। मेहमान आने पर किसी का ठिकाना ना होता, रिश्ते कभी इतने खास थे। इंसान सुकून पीछे छोड़ आया तरक्की के वास्ते। हम भाग रहे पक्की सड़कें, महंगी गाड़ी और ऊंची इमारतों के पीछे। हमें बुलाते रहे मिट्टी के घर, पैदल का सफर और जंगल के रास्ते। जहां बिछड़ा था वहीं बार बार ढूंढ रहे हो, मुश्किल है। उलझी उलझी कहानियों में सार ढूंढ रहे हो, मुश्किल है। सबको मतलब से मतलब है, यहाँ पक्का यार ढूंढ रहे हो, मुश्किल है। ढूंढने से खुदा मिल जाए शायद, मगर इस फरेबी दुनिया में सच्चा प्यार ढूंढ रहे हो। कल आंसुओं के साथ सिसकियां भरते हुए देखा उसे। मैंने कहा भी था कि तेरी ये बेरुखी महंगी पड़ेगी तुझे। शराब मेरे लिए हराम है, पर उसकी शादी वाली रात जरूरत पड़ेगी मुझे। यहाँ लोग नमक लिए फिरते हैं, मुझे ढकने ही थे जख्म मेरे। तेरे चेहरे की उदासी गवाह है कि तुझे छोड़ गए अपने ही तेरे। लौट कर मेरे पास आना तेरे मसलों का हल नहीं, अब कोशिशों पर भी नहीं आते सपने ही तेरे। यार हमारे साथ खड़े हैं लेकर आंखों में ये सपने निकले। हम जिनकी खातिर मौत का मजा भी चखने निकले। और हमारे ठिकानों की खबर दीवारों के कानों को भी ना थी, मगर मुखबरी करने वाले अपने निकले। एक और लास्ट, बस इसे और सुन लो। उस पुतले का ही नहीं अपने अंदर के रावण का भी दहन होना चाहिए। सिर्फ अपने पिता की ही नहीं, दोस्त के पिता की भी डांट सहन होनी चाहिए। दोस्त का दुश्मन अपना दुश्मन, ये दोस्ती का दूसरा असूल है। पहला असूल दोस्त की बहन अपनी बहन होनी चाहिए। एक लास्ट और बस। बादलों के बदलते रुख को देख तकलीफ में सीप हो रहे हैं। बिजली के उजालों से खत्म गांव के दीप हो रहे हैं। और भाईचारा कब तक दम नहीं तोड़ेगा, और भाईचारा कब तक दम नहीं तोड़ेगा। अब गांव भी शहरों में तब्दील हो रहे हैं।